क्या आपके बच्चे की नाक मुसलसल बहती रहती है? या मौसम में तब्दीली के साथ बहुत ज़्यादा छींकना शुरू कर देता है? या नाक बंद रहती है और आँखों से पानी आता है? अगर आपके बच्चे में ये अलामात हैं, तो आपके बच्चे को एलर्जिक राइनाइटिस हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर जवाद है। मैं बतौर कंसल्टेंट चाइल्ड स्पेशलिस्ट अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, जिसका नाम एलर्जिक राइनाइटिस है। ये एक बहुत कॉमन मसला है। 20 से 30% बच्चों में ये मसला पाया जाता है। और वक्त गुजरने के साथ पिछली चंद दहाइयों में इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है और इसकी एक बड़ी वजह एनवायरमेंटल पोल्यूशन है। कुछ बच्चों में एलर्जिक राइनाइटिस की अलामात किसी ख़ास सीज़न में रूनुमा होती हैं, जैसा कि सर्दियों का सीज़न या मौसम बहार, जबकि कुछ बच्चों में ये अलामात सारा साल जारी रहती हैं। एलर्जिक राइनाइटिस मुख्तलिफ एलर्जेंस की वजह से हो सकता है, जिनमें डस्ट, स्मोक, ठंडी हवा, पोलन्स, कॉकरोचेस, पेट्स जिनमें कैट्स और डॉग्स शामिल हैं। एलर्जिक राइनाइटिस की अलामात में बहुत ज़्यादा छींकें, नाक से पानी का बहना, नाक और आँखों में ख़ारिश होना और साँस में दुश्वारी लेना शामिल हैं। वो बच्चे जिनमें एलर्जिक राइनाइटिस होता है, उनमें कुछ दूसरे मसाइल आम बच्चों के मुकाबले में ज़्यादा होते हैं, जैसा कि कान के इन्फेक्शन, टॉन्सिल्स और एडिनॉइड्स और दमे का मसला। कुछ बच्चों में एलर्जिक राइनाइटिस की अलामात कम होती हैं, जबकि कुछ में बहुत ज़्यादा होती हैं और इसकी वजह से उनकी स्कूल परफॉर्मेंस और डेली एक्टिविटीज़ और स्लीप वगैरह डिस्टर्ब होती है। वो बच्चे जिनमें अलामात बहुत ज़्यादा होती हैं, उनमें आमतौर पर हम एलर्जी टेस्ट रिकमेंड करते हैं, जिसे स्किन प्रिक टेस्ट भी कहते हैं। इस टेस्ट में मुख्तलिफ एलर्जेंस के एक्सट्रैक्ट को जिल्द के नीचे इंजेक्ट किया जाता है और उनका रिएक्शन नोट किया जाता है और उसके मुताबिक फिर आगे ट्रीटमेंट का फैसला होता है। आमतौर पर जिन बच्चों में शदीद अलामात ना हों, उनको हम जिस चीज़ से एलर्जी हो उससे बचने का मशवरा देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर डस्ट से एलर्जी है तो मास्क का मशवरा देते हैं। अगर पेट से है तो ये मशवरा देते हैं कि पेट्स को घर से दूर कर दें। इसके अलावा कुछ मेडिसिन्स रिकमेंड की जाती हैं, जिनमें एंटीहिस्टामिन्स हैं, फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिन, जिसमें फेनेरामिन, क्लोरफेनेरामिन के सिरप्स शामिल हैं। इनसे थोड़ा बच्चों को नींद ज़्यादा आती है। जो सेकंड जनरेशन एंटीहिस्टामिन्स हैं, इनसे बच्चों को नींद कम आती है, जिनमें सिट्राज़ीन, लिवोसिट्राज़ीन, लोराटाडिन और डेसलोराटाडिन शामिल हैं। कुछ बच्चों में मोंटेलुकास सोडियम के साशे और टैबलेट्स रिकमेंड की जाती हैं, जबकि कुछ में सोडियम क्रोमोग्लाइकेट के नेज़ल स्प्रे भी रिकमेंड किए जाते हैं। वो बच्चे जिनका नाक बहुत ज़्यादा बंद रहता है, उनको ऑक्सीमेटाज़ोलिन के नेज़ल स्प्रेज़ भी इस्तेमाल करने के लिए रिकमेंड किए जाते हैं। लेकिन याद रखिए, ऑक्सीमेटाज़ोलिन के नेज़ल स्प्रे को 5 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कुछ बच्चों में मसाइल ज़्यादा होते हैं, उनके लिए इंट्रानेज़ल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स रिकमेंड किए जाते हैं, जिनमें बेक्लोमेथासोन, ब्यूडिसोनाइड, फ्लूटिकेसोन, मोमेटासोन के नेज़ल स्प्रेज़ शामिल हैं। जिनमें ज़्यादा अलामात हों, उनमें इंट्रानेज़ल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के अलावा एंटीहिस्टामिन्स भी रिकमेंड की जा सकती हैं। वो बच्चे जिनमें बहुत शदीद अलामात हों, उनका आमतौर पर स्किन प्रिक टेस्ट करवाने के बाद इम्यूनोथेरेपी की जाती है। याद रखें, ये एक लेंथी प्रोसीजर है, जिसके रिजल्ट सामने आने में तकरीबन 1 साल लग जाता है और ट्रीटमेंट तकरीबन 3 से 5 साल जारी रहता है और ये सिर्फ चंद एक एलर्जेंस के खिलाफ इम्यूनोथेरेपी अवेलेबल है। आमतौर पर सिर्फ 20 से 25% बच्चे जो हैं, उनमें एलर्जिक राइनाइटिस का मसला वक्त गुजरने के साथ ख़त्म हो जाता है, जबकि कुछ बच्चों में ये मसला आगे भी जारी रहता है। शुक्रिया।